गाइस परसों आया था हमारे पास आईफोन 12 एमपी से, जो कि इसमें कुछ दिक्कत था, रिपेयर करके हम दोबारा भेज रहे हैं एमपी। तो हम पूरे लगवाने वाले हैं, देखो कैसे पूरे लगाते हैं। तो हमने इसे बहुत ही बढ़िया तरीके से पैकिंग कर दिया। अगर आपके पास कोई ऐसे सेट हो तो हमारे साथ पूरे भिजवा सकते हो। बाकी ये हमारा कोरियर काउंटर है, रिपेयर काउंटर है, क्योंकि ये भाई भी रिपेयर करते हैं। और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करना, वीडियो सब्सक्राइब जरूर कर लेना।